हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइज आपके सामने ये बाइक खड़ी है अपाचे 4V, देख सकते हैं आप 4V बाइक है। तो गाइज ये बाइक चल चुकी है कम से कम 6000 किलोमीटर चल चुकी है। तो इसमें मेन प्रॉब्लम आ गई है, यहाँ पे देखो मैं आपको दिखाता हूँ। मेन पिस्टल जो होता है इसके अंदर जो प्रॉब्लम आई है, तो इसमें वो साउंड कर रहा था। तो ये साउंड मिटाने के लिए ये जो पिस्टल है वो पूरा चला गया है, तो इसको पूरा चेंज किया है। तो मैं आपको दिखाता हूँ पिस्टल जो है कहाँ पे लगता है। देख लीजिए यहाँ पे जो ये वाला दिख रहा है ना, ये जो पूरा चेंज किया है, पिस्टल जो है पूरा नया डाल दिया है। तो इसका जो साउंड का जो आ रहा था प्रॉब्लम वो क्लियर हो चुका है। और दूसरा इसके अंदर एक जो बेरिंग है वो भी चला गया है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ इस बाइक के अंदर। ये देख लीजिए ये वाला बेरिंग है, ये भी चेंज किया है। तो ये मेन प्रॉब्लम जो आ रही है वो जो है प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो गई है। तो ये देख सकते हैं आप ये बेरिंग भी चेंज किया है और पिस्टल अंदर डाल दिया है। तो इसका जो पुराना पिस्टल है मैं वो आपको दिखाऊंगा। ये वाला पिस्टल जो है इसके अंदर ये देख लीजिए, ये रहा, ये पूरा जो है नया डाल दिया है। तो इसका कितना क्या खर्चा कितना क्या आया है मैं आपको लास्ट में बताऊंगा वीडियो के एंड में। तो इस संजय भाई ने जो है रिपेयर किया है, ये अपना संजय भाई दोस्त ही है, तो इनके पास मैं लेके आया हूँ। संजय भाई थोड़ा हाय हेलो करना। तो ये अपना संजय भाई है, बाइक का जो है अच्छे से रिपेयरिंग जो है किया है, तो इनके पास ही लेके आया हूँ। तो 2 दिन लग गया मेरे को बाइक रिपेयर कराने में। तो अभी भी काम चल रहा है गाइज, अभी भी कम से कम 2 घंटा लग जाएगा पूरा सेट करने में। तो ये अभी जो है सेट हो रहा है, देख सकते हो आप यहाँ पे। तो गाइज इसके अंदर जो है बेरिंग का जो है साउंड आ रहा था, इसी वजह से ये पूरा जो है चेंज करना पड़ा है पिस्टल। और इसका जो मोटा मोटी जो अमाउंट लगा है मेरे को वो वीडियो के एंड में बता दूंगा कितना क्या खर्चा आया है। और बाइक आप देख सकते हो किस कंडीशन में है। RTR अपाचे 4V बाइक है, ये देख लो, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये 4V बाइक। तो अभी काम चल रहा है गाइज, 2 घंटा और लगेगा इसको पूरा सेट करने में। और गाइज इस अपाचे 4V की अगर माइलेज की बात करें तो ये 40-45 ऐसा कुछ दे देती है। और चलाने के ऊपर डिपेंड रहता है कि कैसे क्या राइड करते हो आप, तो उसके ऊपर भी थोड़ा बहुत डिपेंड रहता है। और माइलेज जो है लगभग ठीक ही आ रहा है इसका निकल के, कोई दिक्कत नहीं है। और काफ़ी एक्सपीरियंस हो गया है क्योंकि 6000 किलोमीटर मैं चला चुका हूँ इसको। बाइक देख सकते हो आप, ये अपना बाइक है। और इसका वॉशिंग वगैरह सभी वो बाद में होगा, पहले सबसे पहले जो है इसका जो है मेन सर्विस हो जाता है। और होने के बाद जो है इसको अच्छे से वॉशिंग करेंगे। वॉशिंग करने के बाद जो है इसका लुक जो है निकल के आएगा। काफ़ी टाइम हो गया था, सर्विस नहीं करा पाया मैं। ये पिस्टल देख रहे हो आप, यहाँ पे देखो ये पूरा नया डाल दिया है यहाँ पे। और गाइज आप कोई भी आपके पास अगर होंडा की हो या हीरो की हो, 100cc हो, 200cc, कोई सी भी बाइक हो, बाइक से रिलेटेड कोई भी अगर प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये अपना संजय भाई है, जो भी है सलूशन वो आपको बताएंगे। और हर बाइक का सलूशन जो है मैं बताऊंगा आपको, कमेंट ज़रूर करिए। और वीडियो अगर आप देख रहे हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि बाइक से रिलेटेड जो वीडियो है मैं डालता रहता हूँ।
ये यहाँ पे देख लीजिए, ये पिस्टल जो है फिटिंग कर रहे हैं वापस, इसको सेट कर दिया है। और गाइज ये देख लीजिए, आपको टाइमिंग चेन जो दिखा देता हूँ कैसी होती है। ये टाइमिंग चेन बोलते हैं इसको। ये इसको अभी सेट कर रहे हैं वापस। तो आपको अगर टाइमिंग चेन अगर आपको मालूम नहीं है तो ये यहाँ पे लगता है, आप देख सकते हो। ये टाइमिंग चेन है। ये टाइमिंग चेन जो है फिटिंग हो रही है। तो मेन इसका काम क्या होता है, मेन जो है इसी वजह से जो गाड़ी है रनिंग होती है। तो मेन काम जो है गाड़ी चलाने का जो है ये टाइमिंग चेन है, यही करती है। आप देख लीजिए अच्छे से, ये टाइमिंग चेन है। अब इसको लगा रहे हैं भाई अपना संजय भाई। थोड़ा टाइम तो लगेगा, कम से कम 2 दिन तो हो गया है, थोड़ा डिले हो गया है। तो भाई बाइक बहुत प्यार से जो है इसका सर्विस किया है। टाइम तो भले ही लगो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सर्विस जो है संजय भाई बहुत ही ज़बरदस्त करते हैं। एक बार कराने के बाद आपको जो है नया जैसा फीलिंग आएगा। तो इसी वजह से मैं यहाँ पे लेके आया हूँ। 2 दिन का टाइम लिया है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सर्विस बहुत ही ज़बरदस्त करते हैं। तो अभी काम चल रहा है, टाइमिंग चेन फिटिंग हो रही है। ये लगभग फिटिंग हो गई है। और मेन मोटा मोटी काम इसके अंदर कुछ नहीं है, वापस जो है फिटिंग करना है बस। मेन काम जो है पिस्टल का वो हो गया है। देख लीजिए हेड का कवर जो है भाई ने फिटिंग कर दिया है, यहाँ पे देख सकते हो आप। और अभी इसका जो वायरिंग जो खोला है वो वापस फिटिंग हो रहा है। तो काफ़ी टाइम लग गया है बाइक के अंदर, देख लीजिए बहुत मेहनत करनी पड़ी है। और बाइक देख लीजिए आप कैसी है, अंदर से पूरी गंदी हो चुकी है। और एक बात बोलनी पड़ेगी गाइस, बाइक जो है भाई ने बहुत ही प्यार से जो है रिपेयर किया है। आगे का थोड़ा लुक दिखाता हूँ आपको। ये बाइक अपनी है और इसको जो है वॉशिंग करवाएंगे। पहले जो है फिटिंग हो जाती है, उसके होने के बाद जो है अच्छी सी वॉशिंग कराएंगे। तो गाइज़ आपके पास अगर ये 4V बाइक है और कोई भी अगर प्रॉब्लम आ जाए तो आप कमेंट ज़रूर कर सकते हो। आप मुझे पूछ सकते हो कि भाई ये प्रॉब्लम है, तो मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगा। 4V 2V कोई सी भी बाइक हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। तो अपना संजय भाई जो है बहुत ही अच्छे जो है बाइक के बारे में नॉलेज है इनको। हर बाइक जो है ये सर्विस करते हैं, तो इनको पूरा नॉलेज है। तो अगर कोई भी प्रॉब्लम रहती है बाइक के अंदर, आपके पास 100 सीसी हो या 1000 सीसी हो, कोई सी भी हो, कोई दिक्कत नहीं है। और देख लीजिए यहाँ पे जो है इसका जो ये जो पिस्टल जो है नया डाल दिया है, तो अलग ही लुक आ रहा है। ये देख सकते हो इसका जो कलर है ये थोड़ा सा गंदा हो चुका है, ये नया वाला है। और ये गाइस देख लीजिए अभी इसके अंदर जो है हेड के अंदर जो है पंप सेट कर रहे हैं। इसका जो एग्जॉस्ट है, इसका एग्जॉस्ट देख सकते हो गाइस, एग्जॉस्ट कैसा है। एग्जॉस्ट फिटिंग हो रहा है। तो लगभग बाइक को जो है पूरा खोल लिया था, तो अभी जो फिटिंग हो रही है वापस। इसका एग्जॉस्ट देख लीजिए, काफ़ी बड़ा एग्जॉस्ट है। और ये देख लीजिए एग्जॉस्ट जो है लग चुका है। अभी बस इसका जो टाइट हो रहा है, ये स्क्रू वगैरह जो है लगाना बाकी है।
सब लग रहे हैं। बस वापस जो है इनको फिटिंग करना है। लगभग बाइक जो है रेडी है। और बाइक का लुक दिखाता हूँ थोड़ा दूर से, देखो कैसे दिखती है। अभी तो लुक ज़्यादा अच्छा नहीं आ रहा है, जब फिटिंग हो जाएगी पूरा जो है इसका कवर वगैरह सब लगा देंगे तो इसका लुक बहुत ही ज़बरदस्त निकल के आएगा। 4V बाइक तो आप देखी होगी। तो अभी देखेंगे वॉशिंग वगैरह कराने के बाद कैसी दिखती है। तो गाइस बाइक का लुक जो है जैसे जैसे ये रेडी हो रही है, इनका जो पार्ट लगाया जा रहा है तो लुक थोड़ा थोड़ा निकल के आ रहा है। आप देख है कि नहीं। अब तो गाइस आप देख सकते हो ये जो टैंक है अभी लग रहा है इस बाइक के ऊपर। तो पेट्रोल जो टंकी बोलते हैं जिसको, अभी ये फिटिंग हो रहा है। गाइस आप देख सकते हो इसका टंकी कैसे फिटिंग हो रहा है। इस बाइक के बारे में हर एक चीज़ आपको मैं जो है पूरा दिखा रहा हूँ। अभी इसका मेन पार्ट जो है, इसका टंकी जो ऑयल टंकी है वो इसके ऊपर लगा दिया है। तो बाइक देख लीजिए, अभी थोड़ा बहुत कुछ लुक लग रहा है। अभी साइड पैनल बाकी है, इधर का साइड पैनल लगाना बाकी है और उधर का भी लगाना बाकी है। और जो सॉकेट वगैरह जो होती है वो भी थोड़ा बहुत लगाना बाकी है। वायरिंग अभी देख लीजिए, अब स्टार्ट हो चुकी है बाइक। तो देख सकते हो ये बाइक अपनी स्टार्ट हो गई है। इसका एग्जॉस्ट साउंड दिखाता हूँ गाइस, देख लीजिए 4V का एग्जॉस्ट साउंड जो है कैसा है। अभी इसको एक बार चेक करेंगे गाइज चला के। तो गाइज बाइक जो अपना रेडी हो चुका है, ये देख लीजिए। भाई ने पूरा चेक कर लिया है, कोई साउंड कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके अंदर फ़िलहाल, एकदम बाइक ओके है। और इसको अभी थोड़ा सा जो साइड पैनल है वो सब लगाना है, देख लीजिए। साइड इधर का है और उधर का साइड पैनल लगाना बाकी है बस। और थोड़ा बहुत स्क्रू वगैरह कोई भी लूज़ वगैरह है तो वो सब टाइट करना है। और मोस्टली जो है इस बाइक जो रेडी हो चुका है अपना। और ये देख लीजिए, इसका जो ओडोमीटर आप चेक कर सकते हो। ये साइड का पैनल इधर का लगा दिया है भाई ने। लगभग बाइक जो है रेडी है अपनी। तो गाइज़ अपनी बाइक रेडी हो चुकी है, ये देख सकते हो अपने आपके सामने खड़ी है। तो अप्रॉक्सीमेट जो इसका आया है लगभग 6.5 से 7 के बीच में जो है इसका खर्चा हुआ है। मेन मोटा खर्चा आ गया है। तो अपनी बाइक अब जो है एकदम ओके है, कोई भी इसके अंदर मिस्टेक नहीं है, एकदम ओके चल रही है। चला के भी चेक किया है बाइक को। ये बाइक अपनी अपाचे 4V RTR 160